गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, टुडे वी विल डिस्कस नेक्स्ट टॉपिक दैट इज एक्सप्रेशन फॉर फ्रिंजबी। इससे पहले जो वीडियोस थी उसमें हम वेव फ्रंट का, वेव फ्रंट, टाइप्स ऑफ वेव फ्रंट, देन जंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, ये सब डिस्कस कर चुके हैं। आज हम डिस्कस करेंगे एक्सप्रेशन फॉर फ्रिंजबी। अब इसमें हमने क्या लिया, हमने जंग्स डबल स्लिट की तरह यहाँ पे दो स्लिट्स ले ली, लेट ए एंड बी आर द टू स्लिट्स एंड हेयर इज अ स्क्रीन on which we see the projection. From here, let a point is on the screen, that is, take here a midpoint that is O. Again, there is a dotted line. Let take it E, F and C. Take a point P on the screen. Again meet it at P point. If we draw a line from A to C and B to C, AC and BC, there is no path difference. Same path length, due to same path length, there is no path difference at point C. So here we obtain central maxima. When we do the expression, then this point becomes clear that how we achieve a central maxima. And take a point P which is at height x from point C, and distance between the slits is that is small d. So if O is the midpoint, then this distance is d by 2. Again it is d by 2. Distance between slit and screen is let capital D. So here assumption is that first of all this is a slit, this is a screen. Jung's double slit experiment ke according A and B are the two slits. Take a point P which is at height x from point C. From A a projection is E on the screen, from O projection is C, and from B projection is F. If we meet point A with C and B to C, then there is no path length. Sorry, then path length is same. Due to same path length, here is no path difference. But if we see point A to P and B to P, then there is a path difference. This is a path difference. So path difference is here. Path difference is equal to BP minus AP. And next assumption is that distance between, let A and B are two coherent sources. A and B are two coherent sources of light at distance small d. And distance between slit and screen is capital D. Distance between slit and screen is capital D. These are the two assumptions. And third assumption is that C is the central point between E and F. And take a point P. Take a point P which is at height x from point C or from midpoint. C is the midpoint and it is at height x. So to find BP and AP, take right angle triangles. For BP, take triangle BPF in right angle triangle BPF. BP square is equal to VF square plus PF square, or BP is equal to under root of VF square plus PF square. But VF is, that is the capital D square, and PF is, I split PF into two parts, that is PF is equal to PC plus CF whole square.
and its root, which is equal to d square plus pc is that is x plus cf is that is same distance between OF and CF that is d by 2 whole square, which is equal to d square plus x plus g by 2 whole square raised to power 1 by 2, which is equal to, take d square common, 1 plus x plus d by 2 whole square raised to power 1 by 2. Apply here binomial expansion. According to binomial, what is? That is 1 plus x raised to power n is equal to 1 plus nx. Here d square raised to power 1 by 2, that is d into 1 plus, according to binomial 1 by 2 is here, that is 1 by 2 x plus d by 2, sorry, if I take d square common from both these terms, then 1 plus x plus d by 2 upon d whole power 2. Similarly, 1 plus, this whole is x, 1 plus x raised to power n. So, 1 plus n into x, that is its square. Here we get Vp. This is the expression of Vp. Similarly, for AP, take right angle triangle to get AP. Again, take right angle triangle APE. Again, in right angle triangle APE. Again, AP square is equal to PE square, sorry, AE square plus PE whole square. Or AP is equal to, what is AE? Square ki bajaye maine idhar root le liya. AE kya hai mere paas? That is capital D. Plus, what is PE? Again, split PE into PC minus EC whole square, which is equal to D square plus, what is PC? PC is X minus EC is, again same, that is D by 2, 2. Again, take it whole power, that is 1 by 2. Again, same step, D square, take D square is common. Which is left, what is left? X plus x minus d by 2 whole square raised to power 1 by 2. Here is a bracket. Next, d square raised to power 1 by 2. Again, 1 plus x minus g by 2, sorry, upon me, d. When I take it common. Upon d whole square raised to power 1 by 2. D 1 plus x raised to power n, that is 1 plus n into me x. X minus d by 2 upon d whole square. That is our AP. This is our a little bit difference, that is here is plus and here is negative sign. So part difference. Put values in 1. Take it equation number 2. Take it equation number 3, take it 1, so put in 1, what we will get, here we get, calculated, that is, here Vp is d into 1 plus 1 by 2 x plus d by 2 upon d whole square minus, here is d, again, 1 plus 1 by 2 x minus d by 2 upon d whole square, which is equal to d common 1 plus 1 by 2. Take d square again common, x plus d by 2 whole square minus, what is left? D common 1 plus 1 by 2. D square again common, x minus d by 2 whole square, which is equal to d into 1 plus 1 by 2 d square into a square plus
बी स्क्वेयर प्लस 2ab माइनस 1 माइनस 1 बाय 2 डी स्क्वेयर इंटू एक्स माइनस डी बाय 2 होल स्क्वेयर विच इज इक्वल टू डी इंटू ओपन दिस ब्रैकेट आल्सो देन व्हाट वी विल गेट 1 प्लस 1 बाय 2 सॉरी हियर इज दिस वन 2 डी स्क्वेयर एक्स स्क्वेयर प्लस डी स्क्वेयर बाय 4 1 एंड माइनस 1 कैंसल आउट सो दिस प्लस 2xg बाय 2 माइनस 1 बाय 2 डी स्क्वेयर ए स्क्वेयर प्लस बी स्क्वेयर माइनस 2ab विच इज इक्वल टू डी 2d स्क्वेयर दोनों में कॉमन है अपॉन में 2d स्क्वेयर एक्स स्क्वेयर प्लस डी स्क्वेयर बाय 4 प्लस 2 से 2 कैंसल अगेन 2 से 2 कैंसल सो xg माइनस अगेन 2d स्क्वेयर माइनस एक्स स्क्वेयर माइनस डी स्क्वेयर बाय 4 माइनस माइनस प्लस एक्स डी एक्स स्क्वेयर से एक्स स्क्वेयर कैंसल डी स्क्वेयर बाय 4 से डी स्क्वेयर बाय 4 कैंसल डी से अगेन डी कैंसल बट वी गेट 1 बाय 2d इंटू में एक्स जी प्लस एक्स जी दैट इज 2xg अगेन 2 से 2 कैंसल सो एक्स जी बाय डी दैट इज अवर पार्ट डिफरेंस सो वट वी विल गेट दैट इज वी गेट पार्ट डिफरेंस इज इक्वल टू एक्स जी बाय डी दिस इज अ एक्सप्रेशन फॉर पाथ डिफरेंस नाउ इन केस ऑफ इंटरफीरेंस दिस इज एक्सप्रेशन फॉर फ्रिंज विड्थ ऑफ इंटरफीरेंस इंटरफीरेंस में क्या होता है हमारे पास वी विल गेट वन मैक्सिमा एंड वन मिनिमा पाथ डिफरेंस वी गेट दैट इज एक्स जी बाय डी मैक्सिमा एंड मिनिमा हमें दो चीजें मिलती हैं मैक्सिमा कब मिलता है अगर क्रेस्ट क्रेस्ट के ऊपर फॉल हो रहा है या ट्रफ ट्रफ के ऊपर फॉल हो रहा है बट अगर क्रेस्ट ट्रफ के ऊपर फॉल हो रहा है या ट्रफ क्रेस्ट के ऊपर फॉल हो रहा है देन वी विल गेट मिनिमा और डार्क बैंड नाउ वी हैव टू फाइंड कंडीशन फॉर मैक्सिमा फॉर मैक्सिमा वी नो दैट एक्स इज इक्वल टू एन लैम्डा वेयर वी विल गेट मैक्सिमा वी विल गेट मैक्सिमा एट पार्ट डिफरेंस दैट इज एन लैम्डा दिस इज अ कंडीशन फॉर मैक्सिमा एक्स और यू कैन से पाथ डिफरेंस इज एन लैम्डा फॉर मैक्सिमा अगेन पाथ डिफरेंस इज दिस वन सो वेयर एन इज इक्वल टू 0, 1, 2, 3 अप टू सोन एन सो इक्वेट बोथ एक्स जी अपॉन डी इज इक्वल टू एन लैम्डा फॉर फर्स्ट वी हैव टू पुट एन इज इक्वल टू 0 हियर फॉर एक्स वी हैव टू फाइंड दैट एक्स x is equal to n lambda d upon d then put n is equal to 0 x 0 is equal to n 0 so 0 जब आपके पास पार्ट डिफरेंस 0 है then we will get central maxima this is a condition for central maxima which we got at point c at c for when n is equal to 1 x 1 is equal to lambda d by d that is our first maxima we will get first maxima similarly x2 that is 2 lambda d by d that is second maxima up to so on xn is equal to n lambda d by d that is nth maxima now what is the meaning of maxima where we got the maxima between two dark bands or two dark fringes let this is the first dark fringe here is the second dark fringe in dono ke beech mein hame kya milega ek maximum milega means ek hame kya milega jo bright fringe milega similarly again hame do dark fringes ke beech mein kya milega ek these are the टू डार्क फ्रिंजेस यहाँ पे क्या मिलेगा हमें सॉरी
ये दो डार्क फ्रिंज है, यहाँ पे हमें मैक्सिमम मिला, अगेन इन दो डार्क फ्रिंजिस के बीच में अगेन हमें एक मैक्सिमम मिला, क्लियर है? सिमिलरली दिस इज अ कंडीशन फॉर मैक्सिमा. इफ वी हैव टू फाइंड कंडीशन फॉर मिनिमा, मिनिमा में यहाँ पे क्या चेंज आएगा, यहाँ पे वैल्यू जीरो से स्टार्ट हो रही थी, वहां पे वैल्यू कहाँ से स्टार्ट होती है हमारे पास, वहां पे वैल्यू हमारे पास स्टार्ट होती है वन से. फॉर मिनिमा एन इज इक्वल टू 1, 2, 3 अप टू सोन, एंड हेयर पार्ट डिफरेंस इज इन दिस केस एन लैम्डा बाय एन लैम्डा, हेयर इज 2n-1 इंटू लैम्डा बाय 2n-1 इंटू लैम्डा, 2n-1 बाय 2 इंटू लैम्डा, अगेन 2n-1 बाय 2 इंटू लैम्डा. सो अगेन इक्वेट देम, एक्स जी अपॉन डी इज इक्वल 2n-1 बाय 2 इंटू लैम्डा. x इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, 2n-1 लैम्डा डी अपॉन में 2d. फॉर n इज इक्वल टू 1, हेयर वैल्यू स्टार्ट फ्रॉम 1, x1 इज इक्वल टू 2 1 2 2-1 दैट इज 1 लैम्डा डी बाय 2d. सिमिलरली एट x2, हेयर इज 2 2 2 4-1 दैट इज 3/2 लैम्डा डी बाय डी अप टू सो ऑन we will go, and where we obtain the minima, if there is bright band, again there is a dark fringe, then between these two bright fringes we got a minima or a dark fringe. Similarly we will get here again a dark fringe, that is a minima between two dark fringes, sorry between two bright fringes. अगर आपके पास ये दो bright fringes हैं, ठीक है, तो इनके बीच में हमें क्या मिलेगा, मिनिमा और डार्क फ्रिंज मिलेगा. अगेन ये दो ब्राइट फ्रिंज हैं, इनके बीच में क्या मिलेगा, हमें डार्क फ्रिंज मिलेगा. अब इसका मीनिंग क्या हुआ कि जो फ्रिंज विड्थ है वो क्या हुआ हमारे पास, फ्रिंज विड्थ हमारे पास क्या होता है, फ्रिंज विड्थ हमारे पास डिस्टेंस होता है किसके बीच का. सो हाउ वी विल एक्सप्लेन द फ्रिंज विड्थ, फ्रिंज विड्थ इज द डिस्टेंस बिटवीन टू कंसेक्यूटिव मैक्सिमा और मिनिमास. फ्रिंज विड्थ क्या है हमारे पास, अब डिस्टेंस बिटवीन टू कॉन्जिक्यूटिव मैक्सिमा और मिनिमा इज नोन एज फ्रिंज विड्थ. मीन्स जैसे हमने अभी डायग्राम बनाया कि अगर आपके पास ये दो ब्राइट हैं तो इनके बीच का जो मिलेगा ये क्या होगा हमारे पास, डार्क फ्रिंज होगा. अगर ये x1 है ये x2 है, तो अगर हम इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दें, x2 माइनस x1 अगर हम फाइंड आउट करेंगे, तो हमारे पास जो विड्थ आएगी वो किसकी आएगी, इस मिनिमा की आएगी. फॉर मिनिमा, अगर आपको मिनिमा को निकालना है तो आपको दो ब्राइट बैंड्स हैं जो, या फिर दो ब्राइट फ्रिंजेस हैं उनके बीच की लेंथ है जो, उनके बीच का जो डिस्टेंस है. फॉर डार्क फ्रिंज, डार्क फ्रिंज और डार्क फ्रिंज और डिस्ट्रक्टिव, थ्री नेम है इसके, ठीक है, डिस्ट्रक्टिव. इसको निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, दो जो ब्राइट फ्रिंज है उनके बीच का डिस्टेंस निकाल लोगे, या फिर इसका अगर जनरल एक्सप्रेशन लिखना है तो क्या लिखोगे, एक्स एन माइनस एक्स एन माइनस वन पुट टेन इज इक्वल टू टू. अगर मैं इनको टू पुट कर रही हूँ, सो एक्स टू माइनस में टू माइनस वन दैट इज वन, एक्स टू माइनस एक्स वन. जब हमने मैक्सिमा की कंडीशन निकाली थी, मैक्सिमा के लिए वैल्यू क्या आई थी हमारे पास, टू लैम्डा डी बाय माइनस में दूसरी वैल्यू क्या थी हमारे पास, टू लैम्डा डी बाय डी माइनस में लैम्डा डी बाय डी, माइनस में क्या आया था, लैम्डा डी बाय डी विच इज इक्वल टू 2-1 दैट इज लैम्डा डी बाय डी. सिमिलरली अगर हम ब्राइट फ्रिंज की बात करें, फॉर ब्राइट फ्रिंज या कंस्ट्रक्टिव और थर्ड वन इज मैक्सिमा, इसके लिए अगेन क्या होगा,
तब हमें दो डार्क फ्रिंज की सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा. लेट दिस इज द डार्क फ्रिंज और ये डार्क फ्रिंज है, तो अगेन डार्क फ्रिंज के बीच का जो डिस्टेंस होगा तो हमें ब्राइट का मिल जाएगा. दिस इज एक्स वन, दिस इज एक्स टू, इन दोनों के बीच में ये लाई कर रहे हैं. सो यहाँ पे हम क्या ले लेंगे, अगेन फार्मूला सेम रहेगा, एक्स एन माइनस वन, पुट एन इज इक्वल टू टू. सो एक्स टू माइनस में एक्स वन, एक्स टू कितना आया था उस केस में हमारे पास, वहां पे हमारे पास वैल्यू आई थी थ्री लैम्डा डी, थ्री बाय टू लैम्डा डी बाई डी, माइनस में क्या आया था लैम्डा डी बाई टू डी. अगेन यहाँ पे थ्री माइनस वन दैट इज टू, लैम्डा डी बाई टू डी, टू से टू कैंसिल, लैम्डा डी बाई डी. यहाँ पे भी दोनों के केस में सेम है हमारे पास फ्रिंज विड्थ. यहाँ पे क्या है, मिनिमा के लिए आप दो ब्राइट बैंड के बीच का डिस्टेंस ले लोगे, ठीक है, तो हमारे पास मिनिमा निकल जाएगा. ब्राइट फ्रिंज के लिए क्या करेंगे हम, ब्राइट के लिए जो दो डार्क बैंड है उन दोनों के बीच की विड्थ हमें क्या बताएगी, इसकी ब्राइट की. ओके, नेक्स्ट में हम जंग डबल स्लिट एक्सप्रेशन देख लेंगे, उसकी जो डेरिवेशन रहती थी. जंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट तो मैं समझा चुकी हूँ. ओके, वॉच दिस वीडियो केयरफुली, थैंक यू.